दोस्तों ये सारे कबूतर हमारे यहाँ आज़ाद बैठे हुए हैं और एक जोड़ा मैंने अंदर बिठा दिया है यहाँ पे पिंजरे में। क्यों बिठाया है आपको बताता हूँ। तो ये जोड़ा है, ये नर है और ये इसकी फ़ीमेल है और ये इनका बच्चा है। ये बच्चा जो है ये अब दीवारों पे बैठना शुरू हो गया है और हमें डर होता है कि ये दीवार से नीचे ना गिर जाए। तो ये बच्चा अभी चौंक भी नहीं सकता, तो इसलिए सारा दिन इस पिंजरे में बैठता है ये बच्चा। अब जब मैंने उड़ाने के लिए निकाला है तो इन दोनों को इस बच्चे के साथ बिठा दिया और यहाँ दाने डाल दिए ताकि ये दोनों खाएं और बच्चे को भी खिलाएं और इनको देखकर वो चुगना भी सीखे। इसलिए मैंने यहाँ अलग से इनको तीनों को बिठा दिया।